सो रिसेंटली पाकिस्तान का एक फाइटर जेट जो ज़्यादातर चाइनीज मेड है JF-17 थंडर ये क्रैश कर गया। नाउ इनिशियली पाकिस्तान का मीडिया पहुंचा सरकार के पास, मिलिट्री के पास, पूछा कि फाइटर जेट कैसे क्रैश कर गया, मगर पाकिस्तान की सरकार ने सारी रिपोर्ट्स को रिजेक्ट कर दिया और पूरे पाकिस्तान में ऐसे एक्ट किया गया जैसे कोई फाइटर जेट क्रैश हुआ ही नहीं है। ये बाय द वे एक टैक्टिक है जो चाइना भी यूज करता है। कभी भी दुनिया को ये मत बताओ कि तुम्हारा फाइटर जेट क्रैश हुआ है। चीन का पाकिस्तान फाइटर ने भी जेट था। सेम चीज करने की कोशिश करी, बट एक प्रॉब्लम हो गई। प्रॉब्लम ये थी अच्छा। कि जिस कंपनी ने इजेक्शन सीट बनाई है इस फाइटर जेट के लिए, उन्होंने ट्विटर पे पोस्ट कर दिया कि देखिए वेडनेसडे 5 जून को पाकिस्तान एयरफोर्स का JF-17 थंडर ये क्रैश कर गया था, मगर पायलट की जान बच गई क्योंकि वो यूज कर रहा था इजेक्शन सीट मेड बाय मार्टिन बेकर। ये लोग अपनी यहाँ पर एडवर्टीजमेंट कर रहे थे, मगर इनडायरेक्टली इन्होंने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को एक्सपोज कर दिया।